Good morning, everyone. So in the previous lecture, we understood the concept of microeconomics and macroeconomics. First, we understood what do you mean by economics, right? What classical economists used to say, that is Adam Smith ki wealth oriented definition. Creation and increasing the wealth is economics from his point of view, wealth oriented. Then what neoclassical, that is Alfred Marshall's welfare oriented definition, that is right, economics deals with creation of the welfare, that is Alfred Marshall's definition. And then as per modern economics, right, as per your modern economist, that is given by Robbins, right, we understood right scarcity oriented method, scarcity right oriented definition of the economics. According to him, right, how you will use the scarce resources, right, scarce resources to satisfy unlimited wants, the scarce resources which have alternative uses, hum usko kaise use karenge to satisfy unlimited wants. Wo jo management hai, वो मैनेजमेंट, वो स्टडी, वो साइंस इज इकोनॉमिक्स. एंड सबसे पुराना जो इंडियन के हिसाब से राइट, कौटिल्य और चाणक्यस मैनेजिंग द अफेयर्स ऑफ द स्टेट किंगडम फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल इज इकोनॉमिक्स. सो बेसिकली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एडम स्मिथ्स वेल्थ ओरिएंटेड डेफिनेशन, देन अल्फ्रेड मार्शल्स वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन, एंड द scarcity oriented definition given by Robbins, which is the most accurate definition. If you see, the Robbins definition is more accurate definition, right? But try to understand, does it mean ki Adam Smith ne jo definition di thi wo wrong thi? No, he gave in 1776. At that point of time, that definition was correct. Try to understand. Then Alfred Marshall gave the definition in 1890. And Robbins give definition in after World War II. Try to understand. So everyone has given definition as per the situation prevalent in the economy at that point of time. So those definitions were correct at that point of time. However, the world became globalized, right? World became integrated economy. Like there is no difference. Like you can sell in the US, you can buy from the US. Import exports are almost right, are free. India is a free economy. Example, other economies are also free economy. Anyone can come and start business in India. We can go abroad, we can start a business, we can invest here. Jaise jaise complexity change hoti gayi, jaise jaise data research hota gaya, right, definitions keeps on changing. Try to understand. So that one should always understand that the economics had changed, right, the definition had changed. Those definitions are relevant for that period of time, and right does not mean ki wo aaj bhi incorrect hai. To some aspect they are correct. Then right, Ragnar Fish used two words, he tossed two words from the Greek, micros and macros, right? Micros means millionth part. So we will study the smallest unit of the economy, pure economy ka smallest unit hum study karenge, that is microeconomic approach, MI, micro. We will study individual consumer, we will study individual producer, we will study individual safe supplier, we will study individual income, we will study markets, types of markets in the microeconomics. So that is study of tree and not the jungle. Studying a single tree, tree by tree analysis is microeconomics, and very very important. Now very very matlab main aapko bolta hu, your economics in on this only, microeconomics and macroeconomics ye pata hona chahiye. Then दूसरा उसको हम बोलते हैं माइक्रोस्कोपिक स्टडी.
मतलब वी यूज माइक्रोस्कोप टू स्टडी द स्मॉलेस्ट पार्ट राइट ऑफ द सेल. सिमिलरली माइक्रो इकोनॉमिक्स इज स्टडिंग द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ द इकोनॉमी एंड फॉर दैट पर्पस वी स्लाइस द इकोनॉमी. इकोनॉमी को छोटे छोटे पार्ट्स में स्लाइस करते हो, डिवाइड करते हो, इसलिए उसको बोला जाता है स्लाइसिंग मेथड. कौन सी मेथड यूज की जाती है? स्लाइसिंग मेथड इन द इकोनॉमिक्स. देन राइट आगे द मैक्रो इकोनॉमिक्स. मैक्रो इकोनॉमिक्स दैट वी लर्न इज स्टडी ऑफ द एग्रीगेट्स इन द इकोनॉमी, नॉट इंडिविजुअल यूनिट. स्टडी ऑफ द इंडिविजुअल यूनिट इज अ माइक्रो इकोनॉमिक्स. स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स इज अ मैक्रो इकोनॉमिक्स. एंड राइट इन दैट वी स्टडी not individual demand but aggregate demand, not individual supply but aggregate supply, not individual income national income. Try to understand, not individual investment aggregate investment, not individual savings aggregate savings. We understand the terms. What do you mean by unemployment, poverty, population, the challenges faced by a country? Try to understand. We understand export import. So that is the macroeconomics for you. Then for that purpose we use lumping method. Lumping matlab ek sath leke aane ko bolte lumping, right? And it is study of entire jungle and not a single tree. So wo humne dekha and we have to start with some terms of the microeconomics, right? So let's start with the terms. Let me share my screen for you. Tomorrow also there will be lecture on economics. Okay? Okay? Oh, it is up 12th. Yes. Dandina. Now, सबसे पहला आता है वॉन्ट. सब प्रॉब्लम इससे इकोनॉमिक्स की वजह वॉन्ट है, बिकॉज देयर आर ह्यूमन वॉन्ट्स एंड यही तो जड़ा है सबकी. यही तो जड़ है जो सब प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है. इफ पीपल डजंट हैव वॉन्ट, किसी को काम करने की जरूरत नहीं, घर पे बैठ के रहो, कोई काम करने की जरूरत नहीं. बट ऐसे नहीं है, पीपल हैव मेनी वॉन्ट्स एंड देयरफॉर ट्राई टू अंडरस्टैंड right, they try to satisfy the want. Free mein to satisfy nahi hoti hai. You must have money, and jab main bol raha you must have money, it means try to understand, it means right you have to earn the money, and there comes the economic activity. Samajh mein aa raha hai? So dekho, want is a desire, right? It is difficult to define want in few words. In common language, want can be referred to as a need. Underline the word need. In economics, want denotes feeling of lack of satisfaction. आपके पास कोई चीज नहीं है, वो आप बोलते हो मुझे चाहिए. That is, if you are not satisfied about particular thing, you want more to have of that. You want more of that. That feeling is called as want. Right? Feeling of lack of satisfaction. That is want. The feeling enables the individuals to satisfy his want, and therefore individuals work to satisfy their wants. Human wants have grown in the numbers with the two basic reasons, right? Why they are unlimited? Desire for better living due to inventions and innovations and rise in the population. Agar population nahi hota, so all resources are available for only you, but population is increasing and us ratio mein resources increase nahi ho rahe. So example, khane wale increase ho rahe lekin khana increase nahi ho raha hai, so obviously sabke liye kam kam milega, and therefore less resources get distributed between more people, increase and increasing people, everyone is getting less and less, and therefore right your wants generate. So what is the reason for the wants?
इनोवेशन एंड इन्वेंशन की वजह से नई नई चीज आती है. लाइक एवरी सिक्स मंथ्स ए न्यू मोबाइल कम्स इनटू पिक्चर. यू वांट टू हैव द अपडेटेड मोबाइल. सिक्स मंथ्स में आपकी वांट बन जाती है. हाँ, ऑब्वियसली योर पेरेंट्स मे नॉट अलाउ यू. योर पेरेंट्स मे नॉट अलाउ यू, बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, यू वांट टू हैव दैट. आप चाहते हो कि सिक्स मंथ्स में जो नया मोबाइल आ रहा है वो फीचर्स मेरे में रहे. अगर नया मोबाइल आता ही नहीं, नए फीचर्स आते ही नहीं, तो व्हाई यू वांट टू हैव ए न्यू मोबाइल और मोबाइल विद अपडेटेड फीचर्स. कोई जरूरत ही नहीं थी ना. 10 साल के बाद भी सेम मोबाइल है, तो व्हाई विल यू और 2 साल के बाद, 3 साल के बाद, आप 3-4 साल के बाद आपके पेरेंट्स को बोलते हो पापा अपडेटेड मोबाइल है, बहुत पुराना हो गया, बहुत पुराना हो गया. एंड यू आर वांटिंग ए न्यू मोबाइल. पुराना हो गया मतलब क्या? अपडेशन आ गए, इनोवेशन आ गए, इन्वेंशन हो गए, इसके वजह से द न्यू प्रोडक्ट्स आर कमिंग इनटू मार्केट एंड यू वांट टू हैव ए अपडेटेड प्रोडक्ट्स फॉर अ बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, राइट? एंड दैट इज द रीजन फॉर द वांट्स एंड द ऑब्वियसली राइजिंग पॉपुलेशन. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वांट, बहुत सिंपल है, ध्यान देना. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वांट्स, वांट्स आर अनलिमिटेड. एक खत्म नहीं हुई कि दूसरी आ जाती है, दूसरी खत्म नहीं हो गई तो तीसरी आ जाती है. सो दे आर अनलिमिटेड इन द नेचर. दिस इज बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द वांट. वांट्स नॉट ओनली अराइज अगेन एंड अगेन, सम वांट्स आर रिकरिंग लाइक हंगर. अभी आपने खाना खाया, फिर से इवनिंग को खाना खाना पड़ेगा, फिर मॉर्निंग में खाना पड़ेगा, फिर इवनिंग को. दैट वांट इज रिकरिंग अगेन एंड अगेन. यू कैन फुल्ली सेटिस्फाई, बट वो बाद में कुछ टाइम के बाद फिर से बन जाएगी. यू वॉन्ट टू हैव मोबाइल, यूर पेरेंट्स गिव ए मोबाइल, बट 1 साल के बाद, 2 साल के बाद यू अगेन वॉन्ट टू हैव ए न्यू मोबाइल. रिकरिंग है, टाइम ज्यादा है ऑब्वियसली, बट यस इट इज रिकरिंग. ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं आपको क्या बोल रहा हूं. सम वॉन्ट्स आर रिकरिंग. यू वॉन्ट टू गो फॉर ए मूवी. एक मूवी देखते हो, पर आपको एक मंथ के बाद बोलते हैं और एक मूवी देखेंगे, और यू गो टू द थिएटर. रिकरिंग है, टाइम ज्यादा है बट रिकरिंग है. सम वॉन्ट, लाइक एग्जाम्पल, आप 10th पास हो गए, यू वॉन्टेड टू पास 10th. आप फिर से वो 10th पास करने की इच्छा है क्या आपके? यू आर ऑलरेडी पास्ड. नो, नाउ यू आर प्लानिंग फॉर 11th, फिर 12th, देन प्रोफेशनल एजुकेशन, लाइक दैट. ट्राई टू अंडरस्टैंड. सो सम वांट्स आर रिकरिंग, सम वांट्स आर राइट नॉट रिकरिंग. देखो, दे अराइज अगेन एंड अगेन, बट दे आर ऑल्सो अनएंडिंग. इफ वन वांट गेट सेटिस्फाइड, अदर अराइजेस. वांट्स गो ऑन मल्टीप्लाइंग इन द नंबर. नहीं, आपने ये सुना होगा, लोग जितना कमाते हैं उतने उनके वांट्स इंक्रीज होते हैं, फिर भी पैसा कम पड़ता है. ये सुना है आपने? क्यों? बिकॉज एज योर इनकम इंक्रीजेस, योर वांट्स आल्सो इंक्रीजेस. नेक्स्ट, इफ वांट्स आर रिकरिंग इन द नेचर, लाइक हंगर, थर्स्ट, राइट, सेवरल ह्यूमन वांट्स अकर अगेन एंड अगेन, व्हाइल सम माइट मे बी ओकेजनल. उसमें एग्जांपल लिया क्या उन्होंने? नहीं. लिखो एग्जांपल, रिकरिंग में लिख लेना. हंगर, वांट्स आर रिकरिंग, हंगर. और एग्जांपल बहुत दूर मत देखो, खुद के पास देखो, बिकॉज इकोनॉमिक्स इज रिलेटेड टू यू एंड मी, हमारे साथ रिलेटेड है. तो राइट, आपको एग्जांपल्स आपके बिहेवियर में पता चलेंगे. वी आर स्टडिंग ऑफ ह्यूमन बिहेवियर, ठीक है? देन आगे, wants differs with age. Wants differs with age. मतलब छोटे बच्चों की want अलग है. आप जब छोटे थे तो आप कोई भी चीज, लाइक आप टॉयज वगैरह उसके लिए डिमांड करते थे, साइकिल वगैरह के लिए डिमांड करते हो. आप अब कॉलेज में जाओगे तो यू में डिमांड बाइक्स, जब आप पास आउट होगे तो यू में डिमांड कार, राइट? और जब बूढ़े हो जाओगे फिर यू विल डिमांड स्कूटी. क्यों? बिकॉज स्कूटी आप चला सकते हो, कार चलाना एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम मे बिकम डिफिकल्ट, या बाइक चलाना मे बिकम डिफिकल्ट, या राइट. जैसे जैसे एज चेंज होती है, वांट्स चेंज होते हैं. दे चेंजेस एज एज चेंजेस. वांट्स एंड देयर सेटिस्फेक्शन डिफर्स एज पर द क्रोनोलॉजी, राइट? कल एज देखो, हाँ, यहां पे दिखाया, ठीक है? आगे, ये सिंपल था, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी था. Wants differs with gender, yes. Boys ke wants alag, girls ke wants alag. Boys want to have gear bike, girls want to have moped bikes. Kyun? Because moped bikes unke liye easy hai. Boys want to have
गियर बाइक्स, एग्जांपल दे रहा हूं, एंड दिस इज वेरी कॉमन. ऐसे नहीं कि गर्ल्स चलाते नहीं, आरची जैसी लड़कियां चलाती है बुलेट, बट मैं जनरली बोल रहा हूं मोपेड बाइक्स आर इजी, इजी टू ड्राइव, इजी टू हैंडल, इजी टू पार्क, गियर ज्यादा नहीं यूज करने पर, गियर ही नहीं रहते तो टेंशन नहीं. तो देखो ना, एक एग्जांपल दिया मैंने, गर्ल्स आर मोर फोकस्ड टुवर्ड्स देयर स्टडीज एंड बॉयज आर लेस फोकस्ड टुवर्ड्स देयर स्टडीज, दैट इज कॉमन फिनोमेनन. मैं नहीं बोल रहा हूँ जनरल बोल रहा हूँ, एक्सेप्शन हर चीज को होते हैं, इकोनॉमिक्स में एक्सेप्शन रहेंगे रहेंगे, ये समझ लेना. कि आप बोलोगे नहीं सर मैं सीरियस हूँ, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो, जनरल स्टेटमेंट दे रहा हूँ. So as gender changes, right, demand changes. Girls maybe they want to have go for more shopping. Boys want to have more fun with the friends. So उनको बाहर घूमना वगैरह वहाँ पे पसंद आएगा. Shopping वगैरह उनको इतनी पसंद नहीं आएगी. Try to understand. So जैसे ही gender change होता है, wants change हो जाते हैं. Men and women wants different goods according to their needs. Right. Wants differ due to preferences. जैसे preferences change होते हैं, habits change होते हैं, tastes change होते हैं, वैसे wants भी change होते हैं. Right? Individual habits, tastes and preferences matters a lot while deciding wants, right, of the people. So, ये सब जो चीजें, right, preference के जैसे taste change होती है. Maybe initially आपको चाय पसंद आता होगा, बट बाद में आपने कॉफी पीना स्टार्ट कर दिया. नाउ यू स्टार्टेड लाइकिंग कॉफी, राइट, यू हैव डेवलप्ड लाइकिंग फॉर द कॉफी एंड यू डिमांड कॉफी. ट्राई टू अंडरस्टैंड. सो योर टेस्ट चेंज हो गया, इसलिए वो चेंज हो गया. मे बी आप पहले कोई एक्स वाई जेड ब्रांड के कपड़े यूज करते थे, देन यू स्टार्टेड यूजिंग ऑफ ए बी सी ब्रांड के कपड़े और यू स्टार्टेड लाइकिंग दैट ब्रांड. नाउ यू विल बी डिमांडिंग, यू वॉन्ट, राइट, गुड्स और द ड्रेस मटेरियल और जीन्स टॉप्स ऑफ दैट ब्रांड ओनली. सो जैसे आपकी टेस्ट चेंज होगी, वैसे आपके प्रेफरेंसेस चेंज हो गए. देन वॉन्ट्स डिफर विद सीजन. यस, ड्यूरिंग रेनी सीजन यू वॉन्ट अम्ब्रेला, यू वॉन्ट रेनकोट, बराबर, एंड यू वॉन्ट हॉट ड्रिंक्स. रेनी सीजन में चाय वगैरह पीने का मजा अलग रहता है, राइट, भजे वगैरह, राइट, इफ यू रिमेंबर रस्ते पे लोग खाते हैं ड्यूरिंग रेनी सीजन. बट वही अगर विंटर सीजन है तो उसमें क्या होगा ध्यान देना, यू डोंट नीड अम्ब्रेला और रेनकोट, यू नीड स्वेटर, यू नीड हॉट ड्रिंक्स, यू मे नीड रेड भजे वगैरह चल जाएंगे ड्यूरिंग विंटर. बट वही समर आ जाता है, यू नाउ डोंट नीड स्वेटर, राइट, यू नीड कैप. जनरली यू वेयर क्लोथ्स, व्हाइट कलर के क्लोथ्स, वो जनरली, राइट, दे आर गुड इन द समर सीजन. दूसरा, you don't go for the hot drinks, you go for the cold drinks, juice. समझ में आ रहा है? During summer season, your want has changed. जैसे season change हो गया, आप वही हो, आप change नहीं हुए हो, but your wants are changing. Try to understand. So, they differs with the season. तो उन्होंने यही example दिया. देखो, next, आगे. Wants differ due to culture. Yes, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. As culture changes, want changes. South Indian का कल्चर अलग है, हम महाराष्ट्रीय लोगों का कल्चर अलग है, आप ऊपर जाओगे नॉर्थ इंडियंस का कल्चर अलग है. बेस्ट एग्जाम्पल इज अ टू स्टेट्स मूवी. आई कैन ऑलवेज व्यू द एग्जाम्पल ऑफ टू स्टेट्स मूवी. इट्स गुड मूवी, गुड मूवी, स्टोरी इज रियली गुड, राइट, आलिया भट्ट की एक्टिंग अच्छी है, वो अपना नॉर्मल एक्टिंग करता है, जिसको एक्टिंग आती नहीं, आई डोंट कपूर कोई तो, ठीक है, वो देखो उसमें कितना अलग कल्चर है. जब आप पंजाबी लोगों के शादी में जाते हो तो वहां पे यू विल फाइंड लाइक बियर एंड एवरीथिंग. जनरली रात में शादी होती है, राइट, दे वहां पे डाउरी वगैरह कंसेप्ट ज्यादा प्रीडोमिनेंटली फेमस है एंड दैट इज एक्सेप्टेड. वो कल्चर है, हम कल्चर के अगेंस्ट नहीं बात कर सकते. तो वहां पे आपने देखा होगा, वही अगर आप साउथ इंडिया में आते हो तो वहां पे रेत शराब वगैरह लाइक बियर्स वगैरह शादी में अलाउड नहीं है. मतलब दे आर नॉट कंज्यूमिंग दैट ड्यूरिंग शादी. कल्चर अलग है. देखो वो उनके जगह पे करेक्ट है, इनके जगह पे करेक्ट है, ठीक है. देन इनकी शादी मॉर्निंग में, साउथ इंडियन की शादी अर्ली मॉर्निंग में होती है, उनकी शादी लेट नाइट में होती है.
राइट अंडरस्टैंड, इनकी इधर डाउरी इतना कंसेप्ट नहीं है कि लड़की वालों ने लड़कों वालों को गिफ्ट देना है, डाउरी की जगह गिफ्ट देना है, ऐसे कंसेप्ट इतनी नहीं है। कल्चर चेंज हो रहा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। जनरली साउथ इंडियन आर मोर वेजिटेरियन, वो नॉन वेजिटेरियन, वो दिखा है, देखो ना आप एक मूवी से समझ सकते हो एक कंसेप्ट। एज कल्चर चेंजेस राइट द वॉन्ट्स एंड डिमांड्स चेंजेस। आई कैन गिव एन एग्जाम्पल, रियल लाइफ एग्जाम्पल, मैकडी, मैकडी पता है ना आपको, मैकडी ओपन द स्टोर्स इन साउथ एंड दे जो नॉर्मल नॉर्थ इंडिया में जो बेच रहे सेम प्रोडक्ट और सेम फूड आइटम राइट दे वर सेलिंग इन द साउथ, द कंटेंट वॉज सेम बट आई डोंट नो एग्जैक्टली वो कंटेंट क्या है राइट, उसमें इनग्रीडियंट्स क्या थे, दैट इनग्रीडियंट वॉज नॉट एक्सेप्टेड बाई द साउथ इंडियंस एंड साउथ इंडियंस राइट प्रोटेस्टेड अगेंस्ट द मैकडी एंड मैकडी हैज टू शट डाउन देयर स्टोर्स। ये चार पांच सात आठ साल पहले की बात है व्हेन मैकडीज केम इन टू इंडिया फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम एंड उन्होंने उनकी चेन बनाना स्टार्ट कर दी एंड देन मैकडी हैज टू रिनोवेट राइट चेंज द इनग्रीडियंट्स एंड दे हैव टू चेंज एज पर द नीड्स ऑफ द साउथ इंडियन। कल्चर चेंज हो गया, ट्रेडिशन चेंज हो गई, मैकडी वही है बट साउथ नॉर्थ इंडिया में कुछ अलग इंग्रेडिएंट के साथ प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, साउथ इंडिया में कुछ अलग इंग्रेडिएंट के साथ सेल कर रहे हैं। ये बिजनेस करने के लिए भी समझ में आना चाहिए कि हमारे कस्टमर्स कल्चर के हिसाब से, ट्रेडिशन के हिसाब से उनके डिमांड चेंज होगी बिकॉज उनके नीड्स चेंज होती है। समझ में आ रहा है? सो दैट इज द वॉन्ट्स डिफर ड्यू टू कल्चर। अनदर गुड एग्जाम्पल, यू नो हशी ममला, हशी ममला इज राइट साउथ अफ्रीकन क्रिकेटर एंड साउथ अफ्रीकन क्रिकेट टीम के लिए स्पॉन्सरशिप एक बियर कंपनी है। हशी ममला सेज इन हिज रिलीजन राइट दे डोंट एडवोकेट सच थिंग्स, और उसने वो ब्रांड की जर्सी पहनने से इनकार कर दिया। बट इट इज टीम को स्पॉन्सर किया तो उसने पहनना चाहिए, बट ही सेड माई रिलीजन डज नॉट परमिट मी, my culture does not permit me and he had to pay some fine every match ki wo without that logo wo match khel raha hai uske liye usko fine dena padta hai company ko, he is ready to pay that and her match mein he pays almost 30 to 40% of his match fees as a fine। example, culture changes, wants changes। another example I can give of Sachin Tendulkar। Sachin Tendulkar never endorsed any ads related to alcohol, cigarettes, etc. Kingfisher ke IPL mein ad aati hai, kabhi Sachin Tendulkar dikhao mujhe, when he was playing IPL, nahi kabhi nahi। Kingfisher wo bolte United all the cricketers wagera aise koi to ad aati hai, dekho Sachin nahi hai usme, Mumbai Indians ke player milenge, you may find Virat Kohli, you may find Dhoni but you won't find Sachin। Sachin is the biggest brand in India till aaj bhi, high richest person in cricket is Sachin, second richest is Kohli। Culture wo bolta hai right I don't advocate such things। Dekho person to person want change ho rahe, try to understand। Main bolta main ye promote nahi kar sakta, so he does not endorse those ads, as simple as that। जो कर रहे वो गलत नहीं कर रहे, बट मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं। मैंने दो, एक हशी ममला का एग्जांपल दिया, मैंने सचिन तेंदुलकर दिया और मैंने मैकडी का एग्जांपल दिया। ये समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कस्टमर्स क्या चाहते हैं, क्या वॉन्ट्स है। हम बिजनेस करने वाले हैं भाई, तो कस्टमर जो चाहेंगे वही चीज हमें सेल करनी, तो ही हमारे प्रोडक्ट सेल होगा, तो ही हम प्रॉफिट कमाएंगे, अदरवाइज वी विल टू लॉसेस। दिस इज वेरी कॉमन सेंस। डिमांड हमें स्टडी करनी है, डिमांड का बेस ही वॉन्ट है। अगर पीपल वॉन्ट एनीथिंग दे विल डिमांड एंड फिर हम सप्लाई करेंगे एंड देन वी विल मेक प्रॉफिट, दैट इज इकोनॉमिक्स। सो वॉन्ट्स, वी शुड अंडरस्टैंड द वॉन्ट्स राइट, दे चेंजेस विद द कल्चर देन। सो राइट अगेन क्लासिफिकेशन ऑफ द वॉन्ट्स, अरे इतने ही नहीं है, देर आर मेनी अदर, लाइक कौन कौन से देखे हमने, वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड राइट, दे आर रिकरिंग इन द नेचर, रिकरिंग इन द नेचर, दे चेंजेस विद द एज, changes with the gender, they changes as the taste changes, as preference changes, they changes with the season, they changes with the culture। I will also show additional feature jo easy to understand hai। Let me take you to institute ICI ke website pe,
I use many references while teaching. ICI, Institute of Chartered Accountants of India. इनके रिसोर्स स्टूडेंट टैब पे जाओगे तो बोर्ड ऑफ स्टडीज नॉलेज पोर्टल वर्क के टैब है, उसमें मैं फाउंडेशन कोर्स में गया, उसके इकोनॉमिक्स में गया, उसमें बिजनेस इकोनॉमिक्स में गया, एंड देखो प्रोडक्शन चैप्टर में वो थ्योरी ऑफ द प्रोडक्शन. लेट मी शो यू. Let me show you. Okay. कॉस्ट में नहीं रहेगा. ओके. कंज्यूमर प्रेफरेंस थ्योरी ऑफ द कंज्यूमर बिहेवियर. या ओके मिल गया. देखो नेचर ऑफ ह्यूमन वॉन्ट्स. देखो ऑल डिजायर्स टेस्ट एंड मोटिव्स ऑफ द ह्यूमन बीइंग आर कॉल्ड एज वॉन्ट्स इन द इकोनॉमिक्स. डिजायर मोटिव राइट टेस्ट ऑफ द ह्यूमन इज कॉल्ड एज वॉन्ट्स इन द इकोनॉमिक्स. वॉन्ट्स मे अराइज ड्यू टू एलिमेंट्री एंड साइकोलॉजिकल कॉजेस. आई वॉन्ट उसके पास है तो मेरे पास भी होना चाहिए. साइकी समझ में आ रहा है. सो बिकॉज ऑफ दैट वॉन्ट्स अराइजेस. Since resources are limited, we have to choose between the urgent wants and not urgent wants. So we have to prioritize our wants. All wants of the human being exhibit some characteristics feature. Wants are unlimited in the number. They are never completely satisfied. Wants differ with intensity. Likh lena, everyone make a note. Likh lena, additional features. Likh lena, additional features. Additional features of want. Everyone has to write. ठीक है? उसे आप इन्वॉल्व भी रहोगे. लिख लेना एडिशनल फीचर ऑफ द वॉन्ट्स. वो तो है उसके बियॉन्ड. आई विल ऑल्सो मेक द लिस्ट. लिखो ठीक से लिखो एडिशनल फीचर्स. चेंजेस विथ इंटेंसिटी. वॉन्ट चेंजेस विथ इंटेंसिटी. Higher the incentives in intensity, right? Higher the intensity, more is the want, more the goods are demanded. More the goods are demanded. अभी example COVID. पता है ना COVID में problem क्या है? अगर कोई positive है, they want what? Urgent beds. Intensity is very high. कोई बीमार है उसको bed नहीं मिल रही पुणे में. That is a fact. तो intensity जितनी ज्यादा है उतनी want ज्यादा है. They want oxygen. Kits. PPE kits. तो जितनी urgent है कोई hospital में उसको blood urgent चाहिए. जितनी इंटेंसिटी ज्यादा उसकी वॉन्ट उतनी ज्यादा होगी. ट्राई टू अंडरस्टैंड. और जो नॉर्मल है मेरे जैसे उसको ब्लड नहीं चाहिए तो मेरी इंटेंसिटी मेरे वॉन्ट में इंटेंसिटी है ही नहीं. बट अगर वही हॉस्पिटल में कोई है तो उसकी इंटेंसिटी सोचो ना. तो किसकी ज्यादा वॉन्ट इंटेंस होगी? उसकी वॉन्ट इंटेंस होगी मेरे से. सो राइट व्हाट यू शुड अंडरस्टैंड कि वॉन्ट चेंजेस विद द इंटेंसिटी. Every want has different intensity. Some wants may have higher intensity. Some wants may have lesser intensity. Next. Dekho. Again.
ईच वॉन्ट इज अ सैटिएबल, एक टाइम पे एक वॉन्ट सेटिस्फाई कर की जा सकती है, एक टाइम पे एक वॉन्ट, यू कैन नॉट सेटिस्फाई ऑल वॉन्ट्स एट ए वन पॉइंट ऑफ टाइम, सब वॉन्ट्स को एक साथ नहीं सेटिस्फाई कर सकते, बट किसी एक को पकड़ा और उसको एक टाइम पे सेटिस्फाई कर सकते हैं। लिख लेना, ईच वॉन्ट इज अ सेटिएबल एट ए पॉइंट ऑफ टाइम, एट ए गिवन पॉइंट ऑफ टाइम, ईच वॉन्ट इज फुल्ली सेटिएबल, फुल्ली सेटिएबल, सेटिएबल मींस वी कैन सेटिस्फाई एट ए गिवन पॉइंट ऑफ टाइम, गिवन पॉइंट ऑफ टाइम। इफ यू राइट दिस फीचर्स यू विल डेफिनेटली गेट द मार्क्स। आपको मैं लिस्ट दे रहा हूं तो उसमें सब कुछ भी लिखो ना, राइट, गिवन पॉइंट ऑफ टाइम। थर्ड, अगर आप इतना पढ़ोगे तो इतना लिखोगे, ऐसे होता है, राइट, देन आगे देखो, वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव, यस वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव, दे कॉम्पिट ईच अदर, राइट, दे कॉम्पिट ईच अदर फॉर द सेटिस्फेक्शन बिकॉज रिसोर्सेस स्केयर एंड राइट स्केयर टू सेटिस्फाई द वॉन्ट्स, वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव एंड वॉन्ट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री। मतलब एग्जाम्पल, अगर मुझे चाय चाहिए तो चाय के साथ मुझे बिस्कुट भी चाहिए, बनमस्का चाहिए। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आप एग्जाम्पल वड़ा पाव लेते हो तो उसके साथ मिर्ची भी लेते हो, कितना सिंपल एग्जाम्पल है, मिर्ची से कॉम्प्लीमेंट्री, अलग से मिर्ची लेते हो क्या, नहीं भाई मुझे वड़ा पाव नहीं चाहिए, मुझे मिर्ची देना, कभी ऐसे हुआ है क्या, नहीं वड़ा पाव नहीं परचेस करना चाहता, मुझे वो तली हुई मिर्ची देना, नहीं वड़ा पाव ले इसलिए मिर्ची, उसको पता है कि कस्टमर को मिर्ची देनी चाहिए तो इसलिए वो रखता है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अरे सॉस रहता है होटल्स में, आप कोई चीज ऑर्डर करते हो उसके साथ सॉस इज अ कॉम्प्लीमेंट्री, तो डिमांड वॉन्ट फॉर सॉस इज अ कॉम्प्लीमेंट्री। ट्राई टू अंडरस्टैंड, कभी आप पेट्रोल पंप पे गए, पेट्रोल डालते हो उसमें वो एक लिक्विड रहता है, राइट, जिनको चाहिए उनको वहां पे देते हैं, उस पर होटल क्यों नहीं रखा पेट्रोल पंप पे, लोग पेट्रोल भरने जाएंगे तो होटल में थोड़ी जाएंगे, उधर खाने नहीं जा रहे पेट्रोल, तो पेट्रोल रिलेटेड सब चीजें वहां पे रहेंगे बिकॉज दे आर कॉम्प्लीमेंट्री। ठीक है, सो वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव, वॉन्ट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री, लिखना वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव, एग्जाम्पल यू आर सम मनी एंड यू वॉन्ट टू गो फॉर मूवी, दिस इज वन वॉन्ट, सेकंड यू हैव टू गिव गिफ्ट टू योर फ्रेंड, दिस इज सेकंड वॉन्ट, थर्ड यू वॉन्ट टू बाई बुक्स, तीन वॉन्ट्स है, योर सेम मनी, मनी इनकम इज लिमिटेड, नाउ दिस थ्री वॉन्ट्स विल कॉम्पीट विद ईच अदर, तो आपको तीनों में से एक कोई तो चूज करना पड़ेगा, यू कैन नॉट चूज एवरीथिंग, ट्राई टू अंडरस्टैंड, सो वॉन्ट्स आर कॉम्पिटिटिव, वॉन्ट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री, बोलते ना ये कॉम्प्लीमेंट्री है, कॉम्प्लीमेंट्री मतलब उसके साथ एडिशनली मिलता है आपको, वॉन्ट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री। वॉन्ट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल लिख लेना, क्या एग्जाम्पल दे दूं कॉम्प्लीमेंट्री में, प्रिंटर लिया तो यू रिक्वायर पेजेस, विदाउट पेजेस उस प्रिंटर का क्या काम है, प्रिंटिंग के लिए पेजेस तो चाहिए ना, एंड प्रिंटर एंड पेजेस। देन दूसरा वड़ा पाव का एग्जाम्पल एग्जाम में नहीं लिख सकते, समझने के लिए ठीक है, देन लिख लेना नोटबुक एंड पेन, नोटबुक लिए तो पेन तो चाहिए ना, दे कम्स टुगेदर, कॉम्प्लीमेंट्री कम्स टुगेदर, व्हीकल लिए तो पेट्रोल तो चाहिए ना, लिखो व्हीकल एंड पेट्रोल, या वैसे ही दौड़ाओगे, पेट्रोल है इसलिए व्हीकल नहीं लेते, चलो हमारे पास पेट्रोल है इसलिए व्हीकल लेंगे, नहीं व्हीकल है इसलिए पेट्रोल लिया जाता है। ठीक है, यहां पे एग्जांपल, राइट, यू हैव मनी and you want to spend on tea or coffee, example, ठीक है, दोनों same want satisfy करेंगे, you want to have something, आप बोलते हो भैया चाय देना, बोलता चाय नहीं मैडम कॉफी, आप बोलते हो चलेगा दे दे कॉफी, और
दिस इज एक एग्जाम्पल. दूसरा एग्जाम्पल बिस्लेरी वर्सेस एक्वाफिना. आप बोलते हो भैया पीने के लिए पानी देना, आप बोलते हो बिस्लेरी देना, बोलते हो बिस्लेरी नहीं मैडम एक्वाफिना है. आप बोलते हो नहीं नहीं बिस्लेरी में ऑक्सीजन ज्यादा होता है एक्वाफिना में कम रहेगा मत दे. आप क्या बोलते हो कोई फर्क नहीं पड़ता दे दे भाई जो है वो दे. ऐसे बोलोगे का? नहीं मुझे बिस्लेरी भी दे और एक्वाफिना भी दे. नहीं आप बोलोगे एक बॉटल चाहिए. बोलते हैं मैडम सर राइट ये हमारे पास बिस्लेरी नहीं एक्वाफिना है. आप लेते हो आपको फर्क नहीं पड़ता बिकॉज यू नो बाय बिस्लेरी और एक्वाफिना दे विल सैटिस्फाई द सेम वांट. समझ में आ रहा है? सो वांट्स आर कॉम्प्लीमेंट्री, वांट्स आर कॉम्पिटिटिव. देन आगे नेक्स्ट नेक्स्ट वांट्स आर अल्टरनेटिव राइट. ये या ये लाइक जैसे मैंने एक्वाफिना का एग्जाम्पल दिया बिस्लेरी का ये चाहिए ना तो ये चल जाएगा. वांट्स आर सब्जेक्ट एंड रिलेटिव. It changes as age changes. लिख लेना want changes as time changes. Right? Or place changes. जिसको बोला जाता है relative. इकोनॉमिक्स में रिलेटिव मतलब क्या? इकोनॉमिक्स में रिलेटिव मतलब क्या? चेंज इन द प्लेस चेंज इन द टाइम इट्स कॉल्ड एज रिलेटिव. सो जैसे टाइम चेंज होगा जैसे समर में अलग विंटर में अलग राइट रेनी सीजन में अलग वॉन्ट्स. प्लेस चेंज होगी तो भी वॉन्ट चेंज होते हैं. अगर आप यू आर लिविंग इन द साउथ इंडिया जो पहले हॉटर रीजन है वहां पे राइट पहले हॉट है तो वहां पे जनरली कॉफी वगैरह उसकी डिमांड ज्यादा नहीं रहेगी. कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह उसकी जूस वगैरह की डिमांड ज्यादा रहेगी. नारियल पानी की डिमांड ज्यादा रहेगी. वही महाराष्ट्र में आते हो तो इतना भी ये नहीं है. बट अगर आप ऊपर कश्मीर में जाते हो तो वहां पे आप कोल्ड ड्रिंक नहीं पियोगे, वहां पे आप हॉट ड्रिंक्स पियोगे लाइक कॉफी टी उसकी डिमांड ज्यादा रहेगी. जैसे प्लेस चेंज हो रही है राइट वैसे एकदम कोल्ड रीजन में जाते हो तो वहां पे बियर इज कंपल्सरी राइट. कंजम्पशन ऑफ बियर इज वेरी कंपल्सरी मतलब इट इज वेरी यूजुअल. जैसे हम लोग चाय पीते हैं वैसे वो लोग बियर पीते हैं क्योंकि टू सर्वाइव अदरवाइज दे विल नॉट सर्वाइव. समझ में आ रहा है? सो जैसे प्लेस चेंज हो गई वॉन्ट्स भी चेंज हो गए. आर यू गेटिंग माय पॉइंट ऑर नो? नेक्स्ट देन सब्जेक्टिव मींस इट चेंजेस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. जैसे मेल एंड फीमेल के अलग अलग वॉन्ट्स हैं या जैसे जैसे हमारा एज चेंज होता है वैसे वैसे मेरे पापा की वॉन्ट्स अलग है मेरी वॉन्ट्स अलग है राइट. आपके पापा की वॉन्ट्स अलग है आपकी वॉन्ट्स अलग है लाइक दैट. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो पर्सन टू पर्सन भी वॉन्ट्स चेंज होते हैं. वॉन्ट चेंजेस विद पर्सन टू पर्सन. जिसको इकोनॉमिक्स में बोला जाता है पर्सन टू पर्सन मतलब सब्जेक्टिव. पर्सन टू पर्सन चेंज होते हैं सब्जेक्टिव. ठीक है लिख लेना इनटू ब्रैकेट सब्जेक्टिव. आगे नेक्स्ट आगे वॉन्ट्स वेरी विद द टाइम प्लेस एंड पर्सन. सम वॉन्ट्स रिकर अगेन सम डू नॉट रिकर अगेन एंड अगेन. वॉन्ट्स में बिकम हैबिट एंड कस्टम्स. यस लोगों को चाय पीने की तलब लग जाती है, स्मोकिंग की तलब लग जाती है, गुटखा पान खाने की तलब लग जाती है, ड्रग्स कंज्यूम करने की तलब लग जाती है. सो वॉन्ट्स बिकम्स हैबिट्स एंड राइट कस्टम्स. लिख लेना दीज आर एडिशनल पॉइंट्स. हैबिट्स एंड कस्टम्स. Wants become habits and customs. Then, again, wants are affected by income. जो poor है उसके wants अलग रहेंगे, जो rich है
उसके वॉन्ट्स अलग रहेंगे. डोंट यू एग्री विथ मी? यस. दे आर अफेक्टेड बाय इनकम, टेस्ट, फैशन, एडवर्टाइजमेंट, सोशल कस्टम्स. यस राइट. सो वॉन्ट्स आर अफेक्टेड बाय मेनी थिंग्स. वॉन्ट्स अराइज फ्रॉम द मल्टीपल कॉजेस सच एज नेचुरल इंस्टिंक्ट, एक खुद होके मन से लगता है मेरे पास होना चाहिए. सोशल ऑब्लिगेशन, लाइक बाकी लोगों के पास है तो मेरे पास भी होना चाहिए. इफ यू आर लिविंग इन ए सोसाइटी, यू आर ए सोशल पर्सन, यू आर नॉट आइसोलेटेड पर्सन. लाइक दिवाली में एवरीवन सेलिब्रेट्स दिवाली, तो हमें भी सेलिब्रेट करनी पड़ती है. ट्राई टू अंडरस्टैंड, आर यू गेटिंग माय पॉइंट ऑर नो? स्कूल में हर कोई कोई चीज लेके आता है तो हमें हमारे बच्चे को भी वो देनी पड़ती है, चाहे हमारे पास वो है या नहीं है. राइट. सोशल ऑब्लिगेशन की वजह से एंड इंडिविजुअल्स इकोनॉमिक एंड सोशल स्टेटस. टू मेंटेन योर स्टेटस यू डिमांड सम थिंग्स. ठीक है. सो दैट इज राइट इज द वॉन्ट्स. ठीक है. ये सीए फाउंडेशन का मैंने सिखाया अभी आपको, कुछ डिफिकल्ट नहीं है. वॉन्ट्स. देन अब यहां पे आते हैं. ठीक है. देखते हैं आप आगे क्या लिखा है. टाइप्स ऑफ वॉन्ट्स लिखा होगा. क्लासिफिकेशन ऑफ द वॉन्ट्स, पहले हमने देखा फीचर्स ऑफ द वॉन्ट्स. ठीक है. देन अब देखेंगे वॉन्ट्स. वॉन्ट्स आर क्लासिफाइड इनटू डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, इकोनॉमिक वॉन्ट्स एंड नॉन इकोनॉमिक वॉन्ट्स. इकोनॉमिक वॉन्ट्स और नॉन इकोनॉमिक वॉन्ट्स. राइट. इकोनॉमिक वॉन्ट्स मतलब उसके लिए पैसे चाहिए, पैसे चाहिए. यू हैव टू पे समथिंग, देन यू विल गेट दैट. नॉन इकोनॉमिक वॉन्ट्स मीन्स दिस डू नॉट इंक्लूड दैट आपको किसी का, लेट यू आर डाउन नाउ, यू आर फीलिंग सैड, यू नीड लाइक इमोशनल सपोर्ट. यू नीड इमोशनल सपोर्ट, यू आर इन टू दैट पोजिशन. यू नीड राइट, यू नीड इमोशनल सपोर्ट, यू नीड लाइक यू आर डाउन. तो वो जो आपकी वॉन्ट है, कोई मुझे आके समझाए, कोई मुझे हेल्प करे. इट इज नॉट इन द मॉनिटरी. आप बोलते हो मुझे पैसे की नहीं हेल्प चाहिए, मुझे खाली सपोर्ट चाहिए. That want is non-economic example. ठीक है. देखो क्या लिखा है. Economic and non-economic. Right. Economic wants are those where monetary transactions are involved. An individual has to pay the price for them. Food, medicines, petrol, etc., etc. Non-economic wants are those which can be satisfied without making right payment for them. लिख लेना. Classification of wants. ठीक है. Let's start. मैं यहां पे टेबल बनाता हूं. खुद को रखो, अगर खुद को जितना रखोगे ना उतना इजी होता है समझने के लिए. क्लासिफिकेशन ऑफ वॉन्ट्स. पहले इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक. राइट. ऑन द बेसिस ऑफ मनी इन्वॉल्व. ऑन द बेसिस ऑफ मनी इन्वॉल्व. You want to go for the movie. You have to purchase a ticket. It is a monetary want, economic want. It will involve transaction to satisfy the want. Economic. Second, non-economic. Economic and non-economic. Right? Money is involved. You need to purchase the things to satisfy your wants. Non-economic mein, money is not involved. Both dinon se suppose bari ye nahi hua hai. अवर एग्जाम्पल बारिश नहीं होती तो आप बोलते हैं बारिश होनी चाहिए, उसके लिए थोड़ी पैसे लगते. राइट. सो दैट इज नॉन इकोनॉमिक वॉन्ट. मैंने आपको सिंपल एग्जाम्पल दिया. वो बारिश वगैरह से इतना हम तो इतना नहीं सोचते इस एज में, बट यू रिक्वायर मेंटल सपोर्ट. राइट. यू कैन गो टू द साइकेस्ट्रिस्ट, यू हैव टू पे टू हिम, दैट बिकम्स देन इकोनॉमिक. बट आप जनरली साइकेस्ट्रिस्ट के पास जाना इंडिया में मतलब आपको मेंटल माना जाता है. ऐसे एक्चुअल में नहीं होना चाहिए बट लोग मानते हैं. हम वी आर अफ्रेड टू गो टू दैट. तो हम हमारे फ्रेंड से, हमारे फैमिली मेंबर से, कोई हमारे एकदम क्लोज से सपोर्ट
का एक्सपेक्टेशन रख रहे, वी वॉन्ट दैट सपोर्ट, एग्जाम्पल इज अ मॉनेटरी, वी वॉन्ट दैट केयरिंग, वी वॉन्ट दैट पैट्रोनेज, समझ में आ रहा है? सो दैट इज राइट, वी वॉन्ट दैट पैम्परिंग, पैट्रोनेज नहीं पैम्परिंग, सो दैट इज राइट द नॉन इकोनॉमिक बॉन्ड. आगे नेक्स्ट, यू वॉन्ट अटेंशन फ्रॉम द पीपल, ऐसे भी लोग होते हैं जिनको अटेंशन बहुत पसंद रहता है, तो दैट इज नॉन इकोनॉमिक. देन आगे इंडिविजुअल वॉन्ट वर्सेस कलेक्टिव वॉन्ट, इंडिविजुअल मींस वॉन्ट वर्सेस कलेक्टिव वॉन्ट, किसी एक इंडिविजुअल की वॉन्ट है, दैट इज इंडिविजुअल, बट सब लोग साथ में आके, एक एग्जाम्पल, ए सिंगल एम्प्लॉई इज आस्किंग फॉर हायर वेजेस, सिंगल एम्प्लॉई इज डिमांडिंग फॉर हायर वेजेस, वो बोलता है मुझे वेजेस दे दो, मुझे ज्यादा वेजेस दे दो, ध्यान देना मैं सिंपल एग्जाम्पल है, राइट, दैट इज वॉन्ट बाय हिम, बट ऑल वर्कर्स टूगेदर गो ऑन स्ट्राइक, लेबर यूनियन स्ट्राइक पे गई कि हमारी मांगे पूरे करो, हमारी मांगे पूरे करो, हमारी मांगे पूरे करो, कलेक्टिव वॉन्ट, हमारी मांगे पूरी करो, कलेक्टिव वॉन्ट, मेरी मांग पूरी करो, मांग ये वाली नहीं, ठीक है? सो राइट, दैट इज इंडिविजुअल वॉन्ट वर्सेस कलेक्टिव वॉन्ट, ठीक है? सो देखो क्या लिखा है, पर्सनल और इंडिविजुअल वॉन्ट रेफर्स टू दोज वॉन्ट्स विच आर सेटिस्फाइड एट ए इंडिविजुअल लेवल, राइट, डॉक्टर यूजिंग स्टेथोस्कोप, जज वेयरिंग हिज कोट एक्सेट्रा, एंड व्हाट इज द कलेक्टिव वॉन्ट, कलेक्टिव वॉन्ट्स आर द सोशल वॉन्ट्स, वेयर देयर इज अ कलेक्टिव सेटिस्फेक्शन ऑफ द वॉन्ट्स, ट्रैवलिंग बाय ट्रेन वगैरह, ठीक है, विच इज ओपन फॉर एवरीवन. So, individual versus collective bond. On the basis of what I can say, right? On the basis of individual or social. Individual want is and dusra hai right collective want. Right. Want of a particular individual. And this is social want. Everyone is demanding it. Example, right? Today, collectively we want more and more production of the PPE kits in India. Everyone wants vaccine, COVID-19 vaccine. ये मेरी want है, तुम्हारी want है, या सबकी want है? अरे पूरे world की want है. Want for COVID-19 vaccine. It is a collective want, and therefore government is putting effort. किसी एक की want होती तो government इतना ध्यान नहीं देती. But ये सबकी demand इसलिए government उस पर ध्यान दे रही है. ट्राई टू अंडरस्टैंड, बहुत सिंपल एग्जाम्पल, COVID-19 वैक्सीन, एवरीवन इज डिमांडिंग इट, इट इज अ कलेक्टिव वॉन्ट, इट इज सोशल वॉन्ट. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो दैट इज COVID-19 वैक्सीन. अगेन एंड द लास्ट वन, राइट, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है, दिस इज VIMP, राइट. Wants can be divided into on the basis of demand of user. Usme sabse pehle necessity. Today we want, there are necessities, food, shelter,
हेल्थ सर्विसेस, एजुकेशन, राइट, फूड, क्लोथ्स, शेल्टर, हेल्थ एंड एजुकेशन, दीज आर द बेसिक नेसेसिटीज ऑफ ह्यूमन. एवरीवन वांट्स दैट. सो नेसेसिटीज आर दोस थिंग्स विदाउट विच वी कैन नॉट लिव. दे आर इंपॉर्टेंट फॉर सर्वाइवल. उनके सिवा जी नहीं सकते, वो नेसेसिटीज. मोबाइल के सिवा आप जी सकते हो. ट्राई टू अंडरस्टैंड, मोबाइल के सिवा आप जी सकते हो. मोबाइल इज नॉट नेसेसिटी, बट फूड इज नेसेसिटी, क्लोथ्स आर नेसेसिटी, शेल्टर इज नेसेसिटी, एजुकेशन एंड हेल्थ सर्विसेज आर नेसेसिटीज एंड ऑल्सो एक्नोलेज बाय द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. ट्राई टू अंडरस्टैंड, दोज वॉन्ट्स विच आर इंपॉर्टेंट फॉर सर्वाइवल, ये सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है. हमारे सर्वाइवल के लिए जो चीज है, जो बंदा कोविड 19 पॉजिटिव है उसके लिए ऑक्सीजन किट इज नेसेसिटी. मेरे लिए नेसेसिटी नहीं है वो, आई डोंट नीड इट. उसके लिए है मास्क इज अ नेसेसिटी टुडे. एवरीवन शुड यूज मास्क, एग्जांपल, इट नेसेसिटी. दैट वैक्सीन इज अ नेसेसिटी टुडे. जब वो वैक्सीन आएगी सबको दी जाएगी, इट इज अ नेसेसिटी. एजुकेशन इज अ नेसेसिटी. व्हाई यू आर हियर, बिकॉज यू नो कितने भी बुरे दिन आ जाए बट दिस एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. विदाउट एजुकेशन यू कैन नॉट प्रोग्रेस. बेस है एजुकेशन प्रोग्रेस का. सो दैट इज डेवलपमेंट का एजुकेशन बेस है आपके खुद के, इसलिए आप यहां पे हो. सो नेसेसिटीज आर द थिंग्स. देखो अभी लॉकडाउन में कोई दुकान चालू थे, कौन कौन से? वेजिटेबल्स के, मेडिसिन, हॉस्पिटल, बैंक्स. ट्राई टू अंडरस्टैंड, यही क्यों चालू थे? पुलिस, यही क्यों थे? बिकॉज दे आर नेसेसिटी. सब बंद था लेकिन वो चालू था. आप बोल रहे सर हमारे स्कूल बंद है, आप बोल रहे एजुकेशन नेसेसिटी, बट लाइफ से ज्यादा तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं ना. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? लाइफ राइट, जान है तो जान है. सो नेसेसिटीज आर नेसेसिटीज आर दोस थिंग्स विच आर नेसेसरी फॉर यूर सर्वाइवल. विदाउट देम यू कैन नॉट सर्वाइव. ठीक है, दूसरा होता है कंफर्ट्स. दे मेक्स यूर लाइफ कंफर्टेबल. दे मेक्स यूर लाइफ कंफर्टेबल. एग्जाम्पल, आप डेली बस से आते जाते हो पीएमटी से. ठीक है, बस से आते जाते हो, सिटी बस से धक्के खाते हो, वेट करना पड़ता है वगैरह वगैरह, राइट? बट इट इज नेसेसिटी फॉर यू. आपको स्कूल आना है, आपको क्लास आना है, एक्सेट्रा. आपके पापा आपको स्कूटी लेके देते हैं, दैट मेक्स यूर लाइफ कंफर्टेबल. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? दैट मेक्स यूर लाइफ कंफर्टेबल. सो दैट स्कूटी इज अ कंफर्ट फॉर यू. यू वॉन्ट स्कूटी टू मेक यूर लाइफ कंफर्टेबल. ट्राई टू अंडरस्टैंड, आप घर में फ्लोर पे बैठ के पढ़ते हो, नो प्रॉब्लम. आई ऑल्सो, मैं लेक्चर के बाद मैं भी फ्लोर पे बैठ के पढ़ता हूँ, या जो भी मेरा काम है निवान बैठ के करता हूँ. बट हैविंग चेयर एंड टेबल मेक्स यूर स्टडी मोर कम्फर्टेबल, एंड देयर फॉर यूर पेरेंट्स सैक्रीफाइस फॉर यू, बट दे मेक यूर लाइफ कम्फर्टेबल. ट्राई टू अंडरस्टैंड, आर यू गेटिंग माई पॉइंट ऑन नो? सो लाइक दोज थिंग्स विच मेक्स यूर लाइफ कम्फर्टेबल आर द कम्फर्ट्स. एंड ये होते लग्जरीज. वही आप बोलते पापा मुझे स्कूटी नहीं, मुझे कार चाहिए, वो भी बीएमडब्ल्यू कार चाहिए, मुझे मर्सिडीज चाहिए. तो यू आर लुकिंग फॉर द लग्जरीज. कंफर्ट्स लाइज बिटवीन नेसेसिटी एंड लग्जरी. लग्जरी नेसेसिटी के बीच में कंफर्ट्स होते हैं. नेसेसिटी इज बियर मिनिमम वांट. बियर मिनिमम वांट, इतना तो कम से कम होना ही चाहिए किसी के पास भी, दैट इज नेसेसिटी. उससे ज्यादा कंफर्ट्स एंड उससे भी ज्यादा जिसका है वो लग्जरीज में आ गया. हैविंग साइकिल इज अ नेसेसिटी. हैविंग टू व्हीलर और हैविंग नॉर्मल कार इज अ कंफर्ट. हैविंग हाई एंड कार इज अ लग्जरी. आप मारुति की गाड़ी से भी आके जा कर सकते हो, बीएमडब्ल्यू से भी कर सकते हो, बट मारुति कार विल कम अंडर कंफर्ट एंड बीएमडब्ल्यू कम अंडर लग्जरी. ट्राई टू अंडरस्टैंड. ठीक है, किसी की लग्जरी, मेरी लग्जरी किसी के लिए नेसेसिटी हो सकती है. लाइक अंबानी के लिए
उसकी जो लाइफ है हमारे लिए लग्जरियस लाइफ है, अरे यार क्या लाइफ है, बट उसके लिए नॉर्मल है, उसके लिए नेसेसरी, उसके सिवा वो नहीं रहेगा. सो दिस कैटेगरीज चेंजेस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. रिच की लग्जरी, रिच की नेसेसिटी पुअर के लिए लग्जरी हो सकती है. मैं हमेशा कार से ट्रेवल करता हूँ, मुझे चलता नहीं, कोई बोलता है वो उसकी नेसेसिटी है, बट हमारे लिए लग्जरी हो सकती है, यार कार से ट्रेवल करता है. ट्राई टू अंडरस्टैंड. सो ये जो क्लासिफिकेशन है ना, दैट पर्सन टू पर्सन चेंज होता है. ये क्या होता है, पर्सन टू पर्सन चेंज होता है. पुअर के लिए जो नेसेसिटी है वो आपके लिए रेट नेसेसिटी नहीं होगा, आपके लिए आप सोचोगे भी नहीं उसके बारे में. जो एकदम रिच है उसकी जो नेसेसिटी है वो आपके लिए कंफर्ट होगा, आपके लिए लग्जरी होगी. समझ में आ रहा है? सो चेंजेस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, परसेप्शन चेंज होता है. सो क्लासिफिकेशन ऑफ वॉन्ट्स लिख लेना ये. मैं वीडियो एक मिनट के लिए हाइड करता हूं सो दैट यू कैन राइट इट प्रॉपरली. लिखो ठीक से. ठीक से लिखना. सो दीज आर मीनिंग ऑफ द वॉन्ट. ठीक है, मीनिंग ऑफ द वॉन्ट. Then characteristics of the wants and classification of wants. Next. Again. नेक्स्ट. गुड, चलो आगे. सो हमने समझे वॉन्ट्स. ये इलेवेंथ के लिए वन ऑफ द इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जिसपे इकोनॉमिक्स रॉबिन्स के हिसाब से डिपेंड है. ठीक है, आगे देखो. नेसेसिटीज आर द वेरी बेसिक नीड्स ऑफ लाइफ, फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, हेल्थ एंड एजुकेशन. कंफर्ट्स आर दोज थिंग्स और दोज वॉन्ट्स विच मेक आर लाइफ कंफर्टेबल. ठीक है, लग्जरीज आर दोज वॉन्ट्स विच मीन फॉर प्लेजर एंड जस्ट एंजॉयमेंट. ठीक है, देन गुड्स एंड सर्विसेज. नेक्स्ट डेफिनेशन इज गुड्स एंड सर्विसेज. हमने अकाउंट्स में भी सीखा है गुड्स एंड सर्विसेज क्या होते हैं. राइट, देखो. राइट, अकाउंट्स में गुड्स आर डिफरेंट एंड इकोनॉमिक्स में गुड्स आर डिफरेंट. इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक गुड्स एंड नॉन इकोनॉमिक गुड्स होते हैं. जो फ्री में मिलते हैं ना, फ्री में, उनको नॉन इकोनॉमिक गुड्स बोलते हैं, जिसका कभी हम डिस्कस ही नहीं करते. सनशाइन इज अ फ्री ऑफ कॉस्ट, एयर इज अ फ्री ऑफ कॉस्ट, वॉटर जो रिवर्स में फ्री ऑफ कॉस्ट, दे आर गुड्स इन इकोनॉमिक्स बट दे आर फ्री ऑफ कॉस्ट, हम उसका डिस्कशन नहीं करते. वही वी आर परचेसिंग कार, वी आर परचेसिंग मोबाइल, वी आर परचेसिंग फूड, उसके लिए पेमेंट करते हैं, वो गुड्स आर गुड्स इन द इकोनॉमिक्स. ठीक है, सो गुड्स. आगे, सो गुड्स एंड सर्विसेज जिसके लिए हम पेमेंट करते हैं वो हम इकोनॉमिक्स में सीखते हैं. ठीक है, दोज आर अकाउंट्स में गुड्स, मतलब जिसमें धंधा करते हो गुड्स, जिसमें बिजनेस करते हो गुड्स. तो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ध्यान देना. अकाउंट्स में यू आर डीलिंग इन द बुक्स, तो फर्नीचर इज अ फिक्स्ड असेट नॉट गुड्स. बुक्स आर गुड्स, यू आर डीलिंग इन द बुक्स, बुक्स आर गुड्स, फर्नीचर इज फिक्स्ड असेट. बट इकोनॉमिक्स में बोथ आर गुड्स, इकोनॉमिक्स में बोथ आर गुड्स, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. क्या बोला मैंने, ध्यान देना. मैंने बोला अकाउंट्स में गुड्स इज डिफरेंट एंड इकोनॉमिक्स में गुड्स इज डिफरेंट. अकाउंट्स में गुड्स आर दोस थिंग्स, राइट, विच आर यूज फॉर रिसेल. रिसेल के लिए जो परचेस किए वो गुड्स, जिसमें आप बिजनेस कर रहे हो. सो गुड्स परचेस्ड एंड फर्नीचर परचेस इज डिफरेंट. फर्नीचर परचेस इज फिक्स्ड असेट, गुड्स इज अ करंट असेट. बट इकोनॉमिक्स में फर्नीचर एज वेल एज बुक्स आर गुड्स. ठीक है, सो ब्रॉडर कंसेप्ट है इकोनॉमिक्स में. ठीक है,
एनीथिंग दैट सेटिस्फाइज ह्यूमन वॉन्ट इज टर्म एज गुड्स. व्हाट इज अ गुड्स इन द इकोनॉमिक्स? एनीथिंग दैट सेटिस्फाइज ह्यूमन वॉन्ट. एंड अकाउंट्स में क्या है? ऑल दोस थिंग्स विच आर परचेस फॉर रीसेल. रीसेल के लिए जो परचेस किया है, धंधा करोगे, परचेस करोगे, सेल करोगे, परचेस करोगे, सेल करोगे, वो गुड्स है इकोनॉमिक्स में. एनीथिंग विच सेटिस्फाइज ह्यूमन वॉन्ट, राइट? जो वॉन्ट है उसको सेटिस्फाई तो करना पड़ेगा. उसके लिए आपको आपके पास क्या चाहिए? गुड्स चाहिए. तो लिख लेना अंडरलाइन, एनीथिंग दैट सेटिस्फाइज ह्यूमन वॉन्ट इज टर्म्ड एज गुड्स. इट इज अ मटेरियल एग्जिस्टेंस. यस, टेंजिबल होता है, वो टेंजिबल दिखता है हमें, राइट? गुड्स. तो लिखो, राइट? इट हैज लाइक चॉक यूज बाय टीचर, पेंसिल यूज बाय मी, राइट? एक एग्जांपल आप कुछ भी गुड्स में, वड़ा पाव ले रहे हो, इट इज गुड्स. वड़ा पाव खा रहे हो, इट इज गुड्स. मोबाइल लिया, गुड्स. कार ली, गुड्स इन द इकोनॉमिक्स. ठीक है. सर्विसेस ऑल्सो सेटिस्फाई ह्यूमन वॉन्ट्स बट दे डू नॉट हैव फिजिकल एग्जिस्टेंस, मटेरियल एग्जिस्टेंस. सो गुड्स एंड सर्विसेस आर दोस वी सेटिस्फाई ह्यूमन वॉन्ट्स. Goods have physical existence, material existence, and services do not have material existence. Calling, data, broadband services, education services, right? Health services, hotel services, traveling services, doctor ke services, CA, chartered accountant ke services, lawyer ke services, they satisfy our wants, but they do not have physical existence or material existence. ठीक है. टीचिंग ऑफर्ड बाय द टीचर, एकदम सिंपल है. यस, गुड्स एंड सर्विसेज. देन यूटिलिटी, वन ऑफ द बेस्ट कंसेप्ट यूटिलिटी. ऑल आर रिलेटेड टू गुड्स. वॉन्ट आई वॉन्ट से जनरेट हुए, ध्यान देना. मैं लिखता हूं यहां पे यूटिलिटी टू गुड कंसेप्ट. आई लाइक दिस कंसेप्ट. सो देयर आर वॉन्ट्स, ध्यान देना. देयर आर वॉन्ट्स, हमें हमारे वॉन्ट्स है. तो फर्स्ट क्वेश्चन, हाउ टू सेटिस्फाई. बोलो मुझे, वॉन्ट्स को कैसे सेटिस्फाई किया जाएगा? वॉन्ट्स आर द डिजायर्स, राइट? वॉन्ट्स आर डिजायर्स, इंडोवर्स, मोटिव्स ऑफ द ह्यूमन. हाउ टू सेटिस्फाई? परचेस दोज थिंग्स, दोज गुड्स एंड सर्विसेस. परचेस दोज गुड्स एंड सर्विसेस. आंसर क्या है? दोज गुड्स एंड सर्विसेस विच सेटिस्फाई ह्यूमन वॉन्ट. लिख लेना ये, विच सेटिस्फाई यूर वॉन्ट. माई क्वेश्चन, अब ध्यान देना. फर्स्ट, यू वॉन्ट टू गो टू लॉन्ग ड्राइव. आपको घूमने जाना है दूर. वॉट यू वॉन्ट? यूर वॉन्ट इज, ठीक है, योर वॉन्ट इज कि आपको दूर जाना है घूमने. यू हैव टू टेल मी प्लीज. यू हैव टू टाइप द आंसर. व्हाट यू वॉन्ट? लॉन्ग ड्राइव पे जाना है, दैट इज योर वॉन्ट. व्हाट विल हेल्प यू टू सेटिस्फाई योर वॉन्ट? आप बोलोगे सर गुड्स एंड सर्विसेस, बट वो गुड्स कौन से? क्या चाहिए आपके पास सो दैट यू कैन गो ऑन लॉन्ग ड्राइव? बोलो जल्दी, टाइप इट कुछ आंसर. ओके, you need vehicle, right? You need car, bike, car चलेगा, perfect. So आपके पास goods and service होनी चाहिए, right? Some money, okay. अब ध्यान देना, आपने car क्यों बोला रे? आपको long drive पे जाना है, आपने car क्यों बोला? आपने computer क्यों नहीं बोला? आपने car बोला, computer क्यों नहीं बोला? Laptop क्यों नहीं बोला? मोबाइल क्यों नहीं बोला? ट्राई टू अंडरस्टैंड. ऐसे व्हीकल में क्या चीज, व्हीकल में ऐसी क्या खास चीज है जो आपकी लॉन्ग ड्राइव की डिमांड सेटिस्फाई करेगी? उसमें एक ऐसी पावर है. व्हीकल हैज गॉट दैट पावर टू सेटिस्फाई यूर वॉन्ट ऑफ ट्रेवलिंग, विच कंप्यूटर और लैपटॉप और मोबाइल डजंट हैव. ध्यान देना, मैं उस पावर की बात कर रहा हूं. क्या बोल रहा हूं? ध्यान देना. मैं राइट, yes, car will satisfy my that want. Car has got a capacity to satisfy that want. मुझे movie देखनी है. Car satisfy करेगी कि मेरी movie, कि मुझे movie देखनी है, मैं car में बैठा movie देख रहा हूँ? नहीं. I need mobile, I need laptop, I need iPad जिसपे मैं movie देख सकता हूँ. I need TV. Car will, car purchase करने से movie देखी जाएगी क्या?
अगर मूवी देखनी तो यू विल परचेस मोबाइल एप्लीकेशन, आप मोबाइल लोगे, टीवी लोगे, लोगे हर कमोडिटी में कैपेसिटी होती है टू सेटिस्फाई पर्टिकुलर वांट, वो कैपेसिटी को, उस पावर को यूटिलिटी बोलते हैं। एग्जांपल, यू वांट टू रीड, तो यू बाय बुक, बुक हैज अ कैपेसिटी टू सेटिस्फाई द वांट ऑफ रीडिंग। यू वांट टू गो ऑन अ लॉन्ग जर्नी, ट्रैवल, यू वांट कार विच विल हेल्प यू टू सेटिस्फाई योर वांट, कार हैज गॉट अ कैपेसिटी टू सेटिस्फाई योर वांट। कोई ब्लाइंड है बराबर, उसको काठी चाहिए, he has to move from one place to another place, उसके हाथ में काठी चाहिए, that काठी, that stick, जो कभी बोलते हो आप उसको, right? आपने आयुष्मान खुराना की मूवी देखी होगी, अंधाधुन, one of the best movie, right? So, the काठी जो है ना, that काठी satisfies his wants from moving from one place to another place, try to understand, वो बोलता है मुझे खाना दो, नहीं बोलता है मुझे काठी दो बोलता है, so food has also got a capacity, बट जो भूखा है उसके लिए फूड का काम है, और जिसको ट्रैवल करना है वो अंधे के लिए, उसके लिए वो काठी का काम है। हर कमोडिटी हैज गॉट सम कैपेसिटी, एवरी कमोडिटी हैज गॉट गुड्स एंड सर्विस, गॉट कैपेसिटी टू सेटिस्फाई सम वांट, एंड दैट कैपेसिटी इज कॉल्ड एज यूटिलिटी। लिख लेना अब, यूटिलिटी इज, इसके आगे हाउ टू सेटिस्फाई परचेस गुड्स एंड सर्विसेस, एंड कौन से, राइट, कौन से गुड्स एंड सर्विस, विच गुड्स एंड सर्विसेस, purchase goods and services to satisfy, to that capacity of goods and services is called as utility, or want satisfying, likho want satisfying capacity, want satisfying capacity is of goods and services called as utility in the economics, usefulness। मुझे मुझे लिखना है यार, आपको सीखे डाइन, तो मुझे इस पेन की जरूरत है, सो दिस पेन, दिस आईपैड पेंसिल विल हेल्प मी टू सेटिस्फाई माय वांट ऑफ राइटिंग, बट मैं आपको ये पेन देता हूं, आपको कोई जरूरत है इसकी, आप बोलोगे सर इसकी नहीं, हमें नॉर्मल पेन चाहिए, दैट पेन विल सेटिस्फाई योर वांट, आप मुझे वो पेन देते हो, मुझे मुझे उससे कोई काम नहीं है, सो मेरी, हम दोनों की वांट ऑफ राइटिंग है, वी बोथ वांट टू राइट, वी वांट टू मेक द नोट्स, तो मैं डिमांड कर रहा हूं आईपैड पेंसिल, आप डिमांड करो नॉर्मल पेंसिल, लेड पेंसिल, आप पेन डिमांड करो, वांट सेम है बट कमोडिटी अलग अलग है, ट्राई टू अंडरस्टैंड, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, एवरीथिंग एवरीथिंग हैज गॉट सम कमोडिटी, सम यूजफुलनेस, दैट यूजफुलनेस इज कॉल्ड एज यूटिलिटी। मैं रस्ते से जा रहा हूं, गिटार लाइक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का शॉप है, ध्यान देना, मैं रास्ते से जा रहा हूं, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का शॉप है, मुझे नहीं आता बजाना, तो मैं बोलता ये क्यों यहाँ पे लगाया, अरे तुझे नहीं आता इसका मतलब किसको भी नहीं आता, ऐसे थोड़ी है, किसी को तो आता होगा, उसके लिए उसकी यूटिलिटी है, द राइट एग्जांपल, मुझे पियानो मिल गया या मुझे गिटार मिल गई, मुझे मिल गई, मैं वैसे छोड़ के आ जाऊंगा, मैं बोलूंगा क्या करूंगा इसका, मुझे कोई जरूरत नहीं, बट जो गिटार चलाना आता है उसको, वो उठाएगा और गिटार बजाएगा। The same guitar has no utility for me because I don't know anything about that. But जो guitar बजाता है उसके लिए उसकी utility है. So guitar है मेरे लिए useful है नहीं पता नहीं. Stethoscope है. I am a chartered accountant. मुझे कोई उसका use नहीं है. But doctor के लिए stethoscope का use है. वही उधर lab stethoscope मेरे दो घंटे भी सामने रहेगा तो मैं हाथ नहीं लगाऊंगा उसको. मैं बोलूँगा मेरे काम की चीज नहीं. और doctor आएगा तो पहले वो गले में डालेगा. वही अगर वहां पे कैलकुलेटर है तो मैं कुछ कैलकुलेटर पे कुछ तो खेलते बैठूंगा क्योंकि वो मेरे काम की चीज है, समझा? सो वही मैं बोल रहा हूं आपको, जो आपके काम की चीज है, जो कैपेसिटी ना उसमें, उसको यूटिलिटी बोलते हैं। वांट सेटिस्फाइंग पावर, लिखो, दैट इज वांट सेटिस्फाइंग पावर ऑफ ए कमोडिटी, वांट सेटिस्फाइंग पावर ऑफ द कमोडिटी is utility, want satisfying power of the commodity is called as utility। चलो अभी यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा है, right? Capacity of a commodity to satisfy human want, or want satisfying power of a commodity is called as utility। समझा?
तो आज हम यहाँ पे रुकते हैं, कल हम इसके आगे करेंगे, ठीक है। सो एक एक चीज समझ के करेंगे। वी आर गोना इंक्रीज द नंबर ऑफ लेक्चर्स ऑब्वियसली, राइट। एवरी ईयर हम एक ही लेक्चर लेते थे वीक में, बट इस बार में मिनिमम दो तो मैंने बोला है, राइट, सो दैट वी विल कंप्लीट द सिलेबस वेल बिफोर द टाइम, और उसको ठीक से समझना भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो ऑन दिस नोट आई विल एंड टुडेज सेशन। थैंक यू।